और एक चीज़ में मुझे याद आ रहा है कि भाइयों अगर शॉप वाला मारवाड़ी रहता ना चेंज करके देता ही नहीं। आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ ब्रेक हो रहा है, आवाज़ आ नहीं रहा है, ब्रेक हो रहा है थोड़ा। भाई चेंज तो करा दे यार, ये मारवाड़ी भैया सही है भाई। हेलो हेलो हेलो, आई थिंक अभी अच्छा आवाज़ आ रहा रहेगा। चेंज किया मैंने जस्ट अभी, तो समझ ही गए रहेंगे। हेलो जी सभी को, सीताराम, फिर से गुड मॉर्निंग सभी को, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अब मैं जा रहा हूँ फारिस से दुकान में कुरकुरे वेफर्स लाने। मेरी छोटी वाली भतीजी को भेजा था लाने के लिए। वो बोलती है वहाँ पर आए नहीं, शाम को आएगा। दुकान वाला बोलता है शाम को आएगा, तो मैं दूसरी दुकान से लेके आता हूँ। यहाँ पर नज़दीक है तो उसको भेजा था। दूर तो नहीं भेज सकता ना, उसको छोटी है, तो इसके लिए मैं जा रहा हूँ दूर से कुरकुरे वेफर लाने। तो मज़ा करते हुए हमारे ब्लॉग पर इसी तरह। तो मेरे साइकिल का लुक देखो गाइस, कितनी प्यारी है गई है। अभी 1600 रुपया खर्चा हुआ है, पूरा 1600 रुपया गया तो गया, लेकिन मेरा साइकिल जैसा पहले नया लेके आया था उस वैसे ही हो गया है। तो इससे बड़ा क्या चाहिए गाइस, कितनी प्यारी हुई। ये सस्पेंशन भी ना जाम हो गया था एकदम, 2-3 महीने से ऐसे रखा था तो ना जाम हो गया था, तो वो भी फ्री हो गया, एकदम मस्त प्यारा हो गया, ब्यूटीफुल हो गया है। कल आया था माइक तो सही, वो जो एयरफोन जैक कनेक्टर नहीं रहता है, वो मैं दुकान से लाया था 50 रुपये का। वो इसमें काम नहीं कर रहा है, बस सिर्फ एयरफोन में काम कर रहा है, जो कान में लगाते ना, क्योंकि माइक लगाते ना तो आवाज़ बाहर का नॉइस जो भी रहता है वो ना थोड़ा कम करता है, और मेरी आवाज़ को ना ज़्यादा लेता है। तो ये काम नहीं कर रहा है क्योंकि वो जैक कनेक्टर के कारण। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि दुकान में जाके जैक कनेक्टर ले लूँ। देख रहा आवाज़ भी एकदम लो आ रहा रहेगा, तो इसके लिए मैं सोच रहा हूँ लेके आऊँ। हेलो हेलो हेलो, आई थिंक अभी अच्छा आवाज़ आ रहा रहेगा। चेंज किया मैंने जस्ट अभी, तो देख समझ ही गए रहेंगे आवाज़ कैसा आ रहा था। अभी अच्छा आ रहा होगा। तो कुरकुरे ले लेते 5। यहाँ पर कुरकुरे टमाटो वाला है यार, मिर्च वाला। अंकल अब कुरकुरे दो ना, 4 चाहिए। ये वाला दे दो, मिर्ची वाला। ढोल बजा रहे, 4 दे दो। और कुछ ले, ठंडा तो नहीं ले सकते यार, बारिश का महीना है और तबीयत ख़राब हो जाएगा। सर्दी तो अभी स्टार्ट होने ऐसा लग रहा है मेरे को। 4 कितना अंकल, 20 रुपये ना? ले लो 4 कुरकुरे ले ले। मेरी छोटी वाली भतीजी, मैं कहीं भी जाऊँ घूमने, कुछ खाओ पीऊँ तो बोलेगी मेरे को घूमने नहीं लेके गए तुमने, अकेले अकेले घूमने जाते हो तुम, अकेले अकेले खाते, मेरे को नहीं खिलाने लेके गए, ऐसे तो बोलती रहती है यार। अरे मैं ये जलजीरा पी रहा हूँ, ब्लॉग में बोलेगी। कुरकुरे तो मैंने उससे पूछ के मतलब लेने गया था दुकान में, हम लोग सब खाए अंदर। तो मैं अभी जलजीरा खा रहा हूँ, ये जूस टाइप का बोलेंगे ना इसको, है ना? तो वो बोलेगी मेरे को नहीं लेके आए हैं, ब्लॉग देखेगी तो। हाँ, नहीं तो अभी कैसा पता चलेगा, मैं नीचे ख़त्म कर दूँगा। तो कल फुटबॉल खेलने गया था शाम को 10:30 11:30 रात को, तो मेरी चोट भी लग गया यार, बहुत ख़तरनाक। और ये पट्टी, मेरे दोस्त की मम्मी नर्स है ना, तो घर पे गया था, तो दोस्त के घर पे पट्टी वट्टी दवाई वगैरह सब कुछ था, पट्टी वट्टी लगाया, दवाई वगैरह लगाया, तो कल रात को ही लगाया। ये दोस्त के घर पे सब कुछ है, तो क्या टेंशन रखा जाने का, है ना? अभी शायद मेरे को लगता है, मैं सोच रहा था कि ये पट्टी ले लूँगा, दवाई तो है ये दोस्त के पास, पट्टी ख़त्म नहीं होना चाहिए। मैं दुकान से पट्टी वट्टी ले लूँगा, 15-20 रुपये का, 30 रुपये का, जितना भी लेके, फिर मलिम टाइप का कुछ है उसके पास। यार दवाखाने क्यों जाने का यार, इतने से वो गोली वली देगा, 100-150 250 ले लेगा। इससे अच्छा तो थोड़ा यूज करके दोस्त के पास काम चला लेंगे, है ना? एक पट्टी लेके जा सकता हूँ मैं। वो उतना बड़ा अमीर नहीं यार, पैसा तो नहीं मेरे पास, अमीर तो हूँ लेकिन गरीब वाला अमीर हूँ यार। तो मैंने जैक कनेक्टर जिस शॉप से लिया था उसी शॉप में जाके मैंने बोला कि यार ख़राब वाला है अंकल। यहाँ पर बज रहा था सही, लेकिन हल्का आगे गाना सुनते सुनते गया तो आवाज़ अप डाउन हो रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है। तो मैंने उनको बोला अंकल ऐसा हो रहा था। तो मैं 2 दिन से जा रहा भी था शॉप में, तो बंद था दुकान, 9-10 बजे जा रहा था, मुझे काम पे भी निकलना था, तो बार बार थोड़ी आ सकते हैं ना। तो अंकल मैंने बोला सर ऐसे किया था, मैं आया भी था और आपका शॉप बंद था और वो जैक कनेक्टर ख़राब है। तो अंकल बोले ठीक है, दूसरा ऑर्डर ले लो और वो लेके आओ। तो मैं भी शॉप में सबमिट करने जा रहा हूँ, उनको देने जा रहा हूँ ये मैं, है ना? अच्छा था यार, क्वालिटी मस्त, दिखने में अच्छा था, अंदर अच्छा मस्त होल व्हील सब था, अच्छा खासा। ख़राब कैसे हो गया ये?
मैंने तो नहीं ख़राब किया है ना। अब मैं जा रहा हूँ, सबमिट करने जा रहा हूँ। तो क्या बोलते हैं अंकल, पैसे वैसा लेंगे तो 10-20 रुपये दे देगा। और एक चीज़ में मुझे याद आ रहा है कि भाई वो अगर 100 वाला मारवाड़ी रहता ना, चेंज करके देता ही नहीं। चेंज करता भी मुश्किल से चेंज करता भी, वो पैसा लेता है। 100 रुपये का था वो, 80, 60, 70, 80 रुपये तो लेता है, वो चेंज ही नहीं करता। पहली बात तो भाई कैसे चेंज करेगा? बोलेगा भाई लिए हो 3-4 दिन पहले, अभी आ रहे हो तुम यहाँ दरवाजे से, मेरे शॉप से बाहर निकल गए तो काम ख़त्म। एग्जाम्पल देखो कि एग्जाम्पल आई थिंक मैंने वो दुकान से लिया था ना, वो माइक जो ये नहीं हो रहा है तो मैं बोलता हूँ दुकान बंद हो जाएगा। नहीं देखो एग्जाम्पल देखो दिखा रहा हूँ भाई, ये हो जाएगा। आपसे लिया था मैंने कल। क्या हुआ? आवाज़ नहीं आ रहा बरो में, थोड़ा ये हो रहा है। क्या हो रहा है? आवाज़ नहीं आ रहा है मेरे को थोड़ा। क्या आवाज़ ब्रेक हो रहा है? आवाज़ आ नहीं रहा है क्या? ब्रेक हो रहा है थोड़ा। भाई चेंज तो करा दिए यार। ये मारवाड़ी भैया सही है भाई, मतलब हर मारवाड़ी एक जैसे नहीं होते यार। 60-70%, 80% मारवाड़ी होते वैसे, लेकिन कोई मारवाड़ी यार अच्छे भी रहते यार। मुझे आज पहली बार पता चला। ये चेंज करा दिए भाई, कल लिया था मैंने, चेंज करा दिए। कुछ नहीं हुआ था, गड़बड़ खाली हो ना, ये माइक सपोर्ट नहीं कर रहा था। सपोर्ट कर रहा था, मतलब वही ख़राब था साला। अच्छा क्या मैंने चेंज कर। अब इसमें भी नहीं होगा, माइक का साउंड नहीं जाएगा, मैं रिकॉर्ड नहीं होगा इससे माइक से, जैसे अभी आवाज़ आ रहा है। अब जब मैंने वो दूसरे भैया से चेंज कराया और ये भी चेंज कराया है, एक दिन में 2 चीज़ चेंज करा लिया मैंने। बोलो 2 चीज़ चेंज कराया मैंने, तो इससे अच्छी चीज़ क्या हो सकती है ना। नहीं बुरी चीज़ भी है यार, बेचारा लोग का पैसा गया है कोई नहीं देता है ऐसा। अच्छा क्या जो भी किया मैंने। और जो मैंने पहले वाला चेंज कराया ना, जो माइक जो सपोर्ट कर सकता है, वो ना भैया थे एक्चुअली, इसके लिए चेंज करा दिए। यहाँ पर मंदिर बना है बहुत प्यारा सा, बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करते हैं यार मंदिर को हमारे ये पंडित जी। यहाँ के ये पंडित जी है, बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन रखते और बहुत अच्छी तरीके से भगवान की सेवा भी करते और भक्तों को भी सेवा करते। और महाराज राम राम। चलो गाइस, अपन काम पे जा रहे। हमें पहली बार अभी लेके जा रहे काम पे। तो पहले भी लेके गया था, लेकिन काम पे जाते जाते ख़राब हो गया था, तब से मैं मतलब घर पे ही रखा 3-4 महीना तक, तो इसके लिए ख़राब हो गया था। साइकिल रिपेयर भी किया, वो तो बोल ही दिया। तो मैं जा रहा हूँ काम पे साइकिल पे, फिर से नहीं बन गए अपनी साइकिल। अभी अब सोच रहेंगे ऐसा हाफ चड्डी में काम पे जाते। फिर मैं बैग इतना बड़ा क्यों लेके गया हूँ भाई? तो इसमें सारी जर्सियाँ हैं, कपड़े काम के सारी जर्सियाँ पड़ी है। तो गाइस अभी मैं आ गया हूँ काम पे। आपको लग रहा रहेगा मैं काम पे गया, मैं काम पे नहीं गया हूँ। फिलहाल मैं घर पे आ गया हूँ। काम पे गया था तो मेरे पैर में, मतलब क्या बताऊँ आपको, काम पे गया था तो वहाँ से मुझे निकाल दिए काम से। और निकालने का वजह मेरे पैर में चोट लगा है, और ये चोट लगा है तो इसके कारण मुझे दर्द हो रहा था। वहाँ पर जीन्स पैंट पहन रहा था ना, तो उससे मेरा पेन हो रहा था, मेरा घाव। तो इसके लिए सर ने बोले कि तुम घर पे चले जाओ, आज रेस्ट ले लो और कल आ जाना। तो कल देखते, कल भी ठीक नहीं हो रहा था तो वो भी आराम करेंगे। और क्या ज़िंदगी में क्या ही है भाई, है ना गाइस। सॉरी यार भाई बोल रहा हूँ, वैसे तो सभी मेरे भाई बहनों ही हैं। और अभी का मौसम सनसेट होने जा रहा है यार, सूरज सनसेट होने जा रहा है। हमेशा स्मेल करते रहो प्रभु। हाँ, आपको देख के तो हम जीते। कभी स्कूल से लाने भतीजी को जा रहा हूँ, भाभी की ये डिमांड कॉल करके बोली कि भतीजी को लेके आओ, 5:30 बजे छूटती है। तो मेरे 5, 10, 15 हो गया रहेगा, और यहाँ से लगता है 10 मिनट, तो चले जाता हूँ लेने। सीजन चल रहा है बारिश का, और मैंने ऊपर से छतरी नहीं लाया। छतरी लाएगा भी कैसे, भाभी ने लेके चली गई, तो एक ही छतरी था घर पे, भाभी लेके चली गई। अभी बारिश आएगा तो बारिश आ जाएगा तो मुझे तकलीफ़ होगा बहुत। भीगने का तकलीफ़ नहीं, मेरा चोट लगा उसका तकलीफ़ है। पट्टी उट्टी बांधा है, भीग जाएगा, है ना। तो वो मेरे को बहुत बड़ा तकलीफ़ है भैया। इस समय
हवा बड़ी निराली आ रही है, मेरे को मज़ा आ रहा है। हवा मुझे सबसे प्यारी चीज़ लगती है यार, ठंडा शरीर में सुकून। जब हवा आती नींद से अलावा कुछ नहीं आता गाइस, नींद आ जाती है डायरेक्ट। तो अभी जस्ट स्कूल में पहुंच गया, 6 मिनट लेट हुआ, 5:30 से ऊपर ही हो गया, 5:36 हो गया। और भीड़ देखो स्कूल के सामने कितनी लगी हुई है। मैं जाता हूँ गाइस। तो गाइस साक्षी को लेके आ गया। Thank you so much for watching my vlog.